बिसम वालेकुम दोस्तों आज हम आपके साथ जो रेसिपी शेयर करने जा रहे हैं बहुत ही एक ज़बरदस्त और लाजवाब किस्म का ये कीमे से हम बनाएंगे इसे तो कीमे में आपने दही मिलाना है और साथ ही से ये इन्ग्रीडियंट्स है यह अज़ाए इसका स्क्रीन शाट ले आप अपने पास महफूज कर ले तो कीमे में हमने दही मिलाया तीन सौ ग्राम कीमा तीन सौ ग्राम दही था दो अदद हमने मीडियम साइज़ के प्याज दिए और इस तरह हमने कद्दूकश कर लिए जो एक्स्ट्रा इसका पानी आपको नज़र आ रहा है इस पानी को हम निकाल लेंगे रिमूव कर लेंगे और ये प्याज भी हम इसमें शामिल कर लेंगे तो 300 ग्राम कीमा और 300 ग्राम प्याज था अच्छा यहाँ पे हमने एक टीस्पून नमक शामिल किया है और आधा टीस्पून तकरीबन दो पिंच हमने शामिल किया है काने वाला सोडा मीठा सोडा और यहाँ पे एक चाय वाली चम्मच यानी एक टीस्पून हम दला मिर्चे चिली फ्लेक्स और ये धनिया क्रशड धनियाए और ज़ीरा क्रशड कुटा हुआ ज़ीरा और कुटा हुआ धनिया ये भी दोनों एक एक टीस्पून ये हमने शामिल कर लिए और इन सब को मिक्स करेंगे इस कीमा और दही के साथ तो ये हो गया मिक्स अब स्टेज पे हम इसमें एक टीस्पून तकरीबन इसमें लहसुन का पेस्ट शामिल करेंगे और साथ ही तकरीबन पाँच छः अदद हरी मिर्चे ग्रीन चिली इस तरह बारीक बारीक काट कर हमने ये शामिल किए और एक दफ़ा फिर हम इसे मिक्स करेंगे अच्छी तरह से तो ये भी इसमें अच्छी तरह से मिक्स हो गए अब हम इसमें तकरीबन पाँच से छः टेबल स्पून जो नॉर्मल फाइन आटा है सफ़ेद आटा है वो शामिल करेंगे तो टोटल हमने इसमें तकरीबन छः टेबल स्पून आटा शामिल किया है तकरीबन पचास ग्राम के करीब तो कुछ कैमरे में दिखा नहीं सके तो आपने टोटल छः टेबल स्पून इसमें आटा शामिल कर लेना है इस आटे को भी इसमें अच्छी तरह से हम मिक्स करेंगे तो ये भी हो गया अब सबसे आखिर में इसमें हम शामिल करेंगे एक अदद हमने अंडा इसमें शामिल कर लेना है और अंडे को भी इसमें अच्छी तरह से मिक्स करेंगे तो ये रेडी हो गया माशाल्लाह से तो इसको अब हम कम से कम 30 से चालीस मिनट के लिए साइड पे रखेंगे और उसके बाद हम इसे पकाएंगे तो बिसम ताराजी तकरीबन 40 मिनट हो गए तो हमने एक तवा लिया है आप फ्राई पैन पे भी कर सकते हैं तो तवे पे ज़्यादा इजी है इसमें हमने कुछ तकरीबन कोई एक कप से थोड़ा सा कम ऑयल डाला है कुकिंग ऑयल डाला है और इस तरीके से जो चाय वाली जो चम्मच होती है इस तरीके से हमने एक एक बरना है इस तरीके से हमने लगाने तो चपली कबाब से ये ज़्यादा मज़े के आते और यहाँ पे हम इसके ऊपर इस तरह गोल गोल बारीक कटे हुए टमाटर लगाएँगे एक अच्छा सा खूबसूरत सा लुक देने के लिए तकरीबन मीड आंच मांच पे हमने इसे पकाना है चार मिनट तक, तक तकरीबन हमने इस एक साइड को रखा है चार मिनट हो गए बहुत ही एहतियात और बहुत तरीक़े से इसे पलटा लेंगे ये देखिए माशाल्लाह से बहुत एक ख़ूबसूरत तरीन कलर इसका है तो ये आपको नज़र आ रहा है कि एक कबाब थोड़ा सा हमारे से टूट गया है तो बहुत तरीके से इसे हम पलटाएँगे और मज़ीद तीन मिनट हम इस साइड को भी पकाएंगे तो ये माशाल्लाह से हमारे कबाब एकदम रेडी हो गए इसको निकाल लेंगे तो टोटली यहाँ पे दस कबाब बन गए इस इतने से कीमे से इतने दस कबाब तो इसका भी हम वैसा तरीका करेंगे टमाटर ऊपर लगाएंगे और चार मिनट तकरीबन हम से मीडियम आंच पे इस तरह पकाएंगे इस ऑयल में चार से पाँच मिनट ज़्यादा आपने इसको एक साइड पे छोड़ना नहीं है वरना ये जल जाएंगे काले हो जाएंगे बस ऐसा ही कलर सही है तो माशाल्लाह से ये अंदर से भी अच्छी तरह से पकेंगे और बाहर से है कि बाहर से भी अच्छे तरीके से ये पकेंगे तो माशाल्लाह ये देखिए फाइनल लुक तो दोस्तों बहुत मज़े की रेसिपी इंशाल्लाह एक दफ़ा आप ट्राई करेंगे आपको बहुत ही बेहद पसंद आएगी ये रेसिपी तो एक कबाब तोड़ के भी दिखाए तो ये देखिए माशाल्लाह से बहुत ही ज़बरदस्त दही की चटनी बनाए दही और पुदीने की और उसके साथ आप इसे सर्व कर सकते